बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंद नचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकली इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे दोस्त आए हुए हैं। दोस्तों ने कितने जानवर यहाँ से परचेज़ किए हैं, रेट में कैसे मिले हैं और मेरे फार्म पे दोस्तों ने कैसे पाया, किस शहर से आए, ये पूरी डिटेल आपको मेरे दोस्त देंगे। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोचकोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दिल खोल के लाइक करें। आप देखिए, दोस्तों के साथ शेयर करें वीडियो, ताकि और दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह एंजॉय करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आप दोस्तों को पता है नादर ब्रोचकोट फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी आना चाहते हो तो आप लोकेशन गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर ब्रोचकोट फार्म है। मैं आपको अल्हम्दुलिल्लाह अपने दोस्त से मिलवाऊंगा जो मेरे फ़ैन आए हुए। अल्हम्दुलिल्लाह टोटली कितने पीस हैं आज, अल्हम्दुलिल्लाह काबिल तारीफ़ वीडियो और माशाल्लाह बाकमाल लाजवाब जानवर है। ये कौन सी नस्ल है, ये मेरे दोस्त भी आपको मैसेज देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बाकायदा दोस्तों का एक एक जानवर करके दिखाऊंगा। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, मेरे साथ जुड़ के रहे। नादर ब्रोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल से आरास्ता है नादर ब्रोचकोट फार्म। रेस के हलाल में से चाहिए आपको, अल्हम्दुलिल्लाह जिस नस्ल की गोश्त चाहिए आप मेरे फार्म का विज़िट करें इंशाल्लाह। आपको शीप चाहिए, आपको मेल चाहिए, फीमेल चाहिए, हर नस्ल से आरास्ता है नादर ब्रोचकोट फार्म। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए मेरे दोस्तों, लाजवाब बाकमाल अल्हम्दुलिल्लाह। ये दोस्तों के जानवर आपको कैसे लगे ये आपने कमेंट में बाकायदा राय ज़रूर देनी है। बच्चों वाले कितने हैं, प्रेगनेंट कितने हैं, टोटली कितने पीस हैं, ये मेरा दोस्त आपको मैसेज देगा। अस्सलाम वालेकुम ब्रदर। जी वालेकुम सलाम जी। भाई इसमें नाम थोड़ा तारुफ करे से, आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद आबिद है, मैं आया हूँ लाहौर से। जी नाम क्या बताया से? मोहम्मद आबिद। मोहम्मद आबिद भाई कहाँ से? लाहौर से। लाहौर से। कितने जानवर परचेज किए हैं भाई? माशाल्लाह मैंने 9 जानवर किए हैं, जिसमें से एक बकरा है जी ब्रीडर जी, और 4 माशाल्लाह 5-6 नग गबन है जी जो तैयार है माशाल्लाह जी। और 2 जानवरों के माशाल्लाह बच्चे हैं, 2 बच्चे हैं, दोनों की बर्बरी नस्ल है जी। ये बहुत प्यारी नस्ल है और माशाल्लाह प्योर ब्रीड मिली है मुझे। ये चीज़ मैं ढूंढने आया था, मुझे मिल गई। ये सर किसके फार्म पे आप इस वक्त मौजूद? नादर गोट फार्म पे खड़े हैं माशाल्लाह। नादर ब्लोच गोट फार्म जी। ये माशाल्लाह मैं बड़ी देर से ये जानवर ढूंढ रहा था, तो माशाल्लाह इधर से आके मिले हैं और प्योर चीज़ मिली है, मुझे अच्छी चीज़ मिली है। मैं आप तो सब दोस्तों से कहना चाहता हूँ आप इधर आए, आके इधर विजिट करें, आपको हर चीज़ इंशाल्लाह मिलेगी। छोटे से लेके बड़ा बकरा छतरा जो भी आप नस्ल चाहते हैं वो आपको नस्ल यहाँ से मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे पहले भी यहाँ पे आ चुका हूँ जी माशाल्लाह। 3 दफ़ा जानवर परचेज किए हैं मैंने, मक्की चीनी भी परचेज किए हैं, राजनपुरी भी परचेज किए हैं। मुझे इस चीज़ का शौक था, मैं स्पेशल मैं लाहौर से चल कर आया हूँ जी। रात स्टे किया है मुल्तान से सुबह इधर आया डेरा गाजी खान। माशाल्लाह मेरा जो आने का जो टाइम निकाला था वो मेरा पूरा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मोतमैन है सर रेट में, जानवर रेट में माशाल्लाह बहुत अच्छे जानवर मिले हैं जी। मेरी सोच से ज़्यादा अच्छे मिले जानवर, आपकी सोच से अच्छे मिले? अच्छे मिले। मेरे फार्म पे कैसे पाया आपने? आपने फार्म पे माशाल्लाह ये भी ढूंढ के पाए हैं आपने आपकी मेहनत है, आपने जो मेहनत की है वो मुझे जो चीज़ चाहता था वो मुझे मिल गई जी। ये किसके फार्म से मिली आपको? ये नादर गोट फार्म बलोच जी जी। नादर ब्रोचकोट। अच्छा मेरे भाई कब से मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं? मैं काफ़ी देर से कर रहा था और माशाल्लाह पहले भी आपसे मुलाकात हो चुकी है जी। और जैसे वीडियो देखी वैसे पाया? वैसे पाया। मुतमैन है सर? मुतमैन। घर जैसा माहौल पाया? मैंने वही चीज़ तो ढूंढना था जी, जो ढूंढना चाहता था। आपका काम हो गया इंशाल्लाह? हो गया। मुतमैन है। आने वाले दोस्तों को मैसेज देना चाहिए कसूर बुल्ले शाह वाले शहर से। प्यारे भाई जहाँ से भी आपने आना है लोकेशन को फॉलो करें, आप इधर आए, आपको आपकी मर्जी की चीज़ मिलेगी, जो आप चाहते हैं वही चीज़ मिलेगी जी अल्हम्दुलिल्लाह। इधर आके आप जो सोचते हैं ना मुझे बकरा चाहिए, जो भी चीज़ चाहिए वो आपको इंशाल्लाह यहाँ पे आके और सस्ते रेट पे और अच्छे रेट पे और अच्छी क्वालिटी वाली चीज़ मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। सर रेट में मुतमैन है? मुतमैन। अच्छा ये पहले कितने मरतबा आए थे? पहले मैं 2 दफ़ा आ चुका हूं जी। अभी मुतमैन अल्हम्दुलिल्लाह। मुतमैन हो तो आ रहा हूँ जी। शुक्रिया। अच्छा थोड़ा सा बेबी दिखा दे दोस्तों को जो बकरियों के बच्चे हैं और मेरे आबिद भाई के अल्लाह पाक नसीब करे अल्लाह इन्हें। और ये देखिए मैंने इन बच्चों को देख के इनकी जो माएँ हैं जी माशाल्लाह, हालांकि इतना सफर बच्चों को नहीं कराना चाहिए जी माशाल्लाह। ये बच्चे मुझे इतने खूबसूरत लगे हैं जी, इसलिए मैंने इनकी जो माएँ भी थोड़ा ऊपर करें। और ये देखिए माशाल्लाह ये बर्बरी नस्ल है माशाल्लाह, बहुत प्यारी नस्ल, बड़ी टॉप क्लास ओरिजिनल में अल्हम्दुलिल्लाह की बात है। ये ओरिजिनल ब्रीड मिलती नहीं है कहीं से जी जी, माशाल्लाह आपसे मिली है जी, आपका शुक्रिया अदा करूंगा। आपके
टीम वर्क का भी जी, जो जी। इन्होंने मेहनत की, सुबह से ढूंढ रहा था, अभी जाके मिली जी मुझे अभी मेरे फार्म से मिली है आपके फार्म। जी। जी तो अल्लाह आपके नसीब करे, मैं भी दुआ कहूँ आबिद भाई, जितने मेरे दोस्त आप वीडियो वॉच कर रहे हैं सबसे गुजारिश है आपने दुआ करनी है, अल्लाह पाक हमें भी शुरू करे, अल्लाह पाक मेरे दोस्तों को नसीब करे। और ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, माशाल्लाह आपने कमेंट में ज़रूर लिखना है और ये भी आपने बताना है कि मेरे आबिद भाई के जानवर आपको कैसे लगे। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह टोटली 9 पीस है, जिसमें 1 अदद ब्रीडर है और 8 अदद फीमेल। 8 अदद में से 2 बकरियां बच्चों वाली हैं जिनके पीछे 2-2 बच्चे हैं और 6 जो हैं वो प्रेग्नेंट है अल्हम्दुलिल्लाह। और मुख्तलिफ कलर में है सारी बकरियां, तो एक कलर में है, नस्ल एक ही है और एक बीच में ब्लैक कलर की है और बाकी माशाल्लाह सारी ब्राउन और वाइट ओरिजिनल ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह, बाकमाल और बहुत ही खूबसूरत है। जितने भी तारीफ करे कम है अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे ये रिज़्क़ रखना सवाब है, सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है अल्हम्दुलिल्लाह। इस ब्रीड का रखना शौक करना एक अलग मायने रखता है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए मेरे दोस्त ने जैसे कि आपको मैसेज दिया कि 3-4 मरतबा पहले भी विजिट किया इसी जगह पे अल्हम्दुलिल्लाह। अब उनका अल्हम्दुलिल्लाह जो माइंड था कि नादर भाई, ऐसे कुछ दिन पहले दोस्त ने मुझे रब्ता किया कि बर्बरी जो ब्रीड है नादर भाई वो आपने मेरे लिए रखनी है अल्हम्दुलिल्लाह। और जैसे सोच के है वैसे उन्हीं की सोच के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह जानवर मिले हैं। और दोस्त ने आपको मैसेज दिया है कि रेट में जानवर में अल्हम्दुलिल्लाह 100% मेरे दोस्त मुतमैन है और इंशाअल्लाह मेरे फ़ैन भी हैं, काफ़ी अरसे से वीडियो वॉच कर रहे हैं हमारी। और ये देखिए बाकी पीछे हमारे जो जानवर खड़े हुए हैं, ये देखिए मेरे दोस्तों मक्खी चीनी कलर में अल्हम्दुलिल्लाह, और ये देखिए चांदनी भी कह सकते हैं, मक्खी चीनी भी अभी ये हमारे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जिस भाई को चाहिए मेरे फार्म का विजिट करें। ये ब्रीडर खड़ा हुआ है, इसमें रूसी भी है और ये देखिए माशाल्लाह बच्चों वाली प्रेग्नेंट हर नस्ल से रास्ता है नादर भोजकोट फार्म। और ये मेरे दोस्तों की गाड़ी आई हुई है, चलाएं यार इनको थोड़ा चलाएं। ये ब्रीडर है माशाल्लाह, ये अभी मेरे फार्म पे फॉर सेल है, मौजूद है। जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और ये पीछे 2 बच्चों वाली बकरियां खड़ी हुई हैं जिनके पीछे एक बच्चा है और बच्चा भी फीमेल है, एक पहला सुबह में एक दूसरा सुबह में, ये इनके पीछे बच्चे हैं। और ये देखिए दोनों बकरी का एक बच्चा है और दोनों ही फीमेल है। और ये मुंदरी शीप से ये मेरे फार्म का एरिया है। ये आगे अल्हम्दुलिल्लाह मक्खी चीनी ब्रीड करी हुई है, 30,000 से लेकर 35,000 तक आपको मक्खी चीनी प्रेग्नेंट बकरी मिलेगी। और मुंदरी शीप साहब को 25,000 से लेकर 35,000 तक मिलेगी नादर भोजकोट फार्म पे। ये देखिए मेरे दोस्तों ताज़ा तरीन मनादर दिखाए जा रहे हैं। इस वक्त हम जानवर लोड करेंगे, मज़ीद आप दोस्तों का मैं टाइम नहीं लेना चाहता। मैं उम्मीद रखता हूँ आज की मेरी वीडियो, मेरे दोस्त का मैसेज, मेरे दोस्त के जानवर आप दोस्तों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लास्ट में मेरी यही आपसे गुजारिश होगी कि अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छी वीडियो देखने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें। और ये देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं उम्मीद रखता हूँ इंशाअल्लाह मेरे दोस्त के जानवर आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो इंशाअल्लाह मैं और आप दोस्तों का टाइम नहीं लेना चाहता, इस वक्त मैं आप दोस्तों से इजाज़त चाहूँगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी बाफाज़िल खुदा तो जल्द अगले वीडियो में आप दोस्तों के साथ हूँगा। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। ओके अल्लाह हाफिज़। नादर भोजकोट फार्म लोड करें यार।